हेलो गाइस, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ इंशाल्लाह, जो आपको बहुत पसंद आएगी और अपने घर में ज़रूर ट्राई भी करेंगे। आज हम बना रहे हैं भिंडी गोश्त। तो चलिए अपनी रेसिपी का आगाज़ करते हैं। यहाँ पे मैंने 2 प्याज ले लिए थे, उनका मैंने मैश कर लिया था। उनको यहाँ पे मैंने ग्राइंडर में इसको क्रश नहीं किया, अब मैंने यहाँ पे इसको कद्दूकश में किया है। तो आप लोग अगर अपनी ईजीली करना चाहते हैं तो आप ग्राइंडर में कर लें। अगर आप लोग नहीं चाहते कि हम ग्राइंडर के झंझट में पड़े तो आप लोग कद्दूकश से कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने 1 किलो चिकन लिया है। यहाँ पर मैंने बड़ी बोटियाँ ली हैं, छोटी बोटियाँ नहीं ली। तो यहाँ पे इसकी बुनाई के वक्त भी हमें ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। इसकी बुनाई बहुत अच्छी तरीके से करनी होगी ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए, क्योंकि जब बड़ी बोटियाँ होती हैं तो इसकी स्मेल ख़त्म करना ही असल काम होता है। यहाँ पे जो मैंने मसाले इस्तेमाल किए हैं वो पे मैंने यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट इस्तेमाल किया है। 4 टमाटर लिए थे मैंने, यहाँ पे लाल मिर्च ली थी और नमक लिया था और धरा मिर्च ली थी और काली मिर्च और बाकी सारे मसाले, ज़ीरा, अजवैन, कलवंजी, सारा कुछ। यहाँ पे जो लाल मिर्च और नमक है वो आपने अपने हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करना है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया था, तो मैंने इसको 10 मिनट के लिए रख दिया था। अब जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि इसमें शक्ल अच्छे से आने लग गई है। अब इसकी भुनाई करनी है। हम भुनाई करते रहेंगे तब तक इसका पानी भी ख़त्म होगा, तब तक भी करते रहेंगे और इसकी स्मेल ख़त्म नहीं होगी तब भी थोड़ी देर उसके बाद भी करेंगे। यहाँ पे मैंने अभी इसकी परफेक्ट शक्ल नहीं आई थी, लेकिन हल्की हल्की शक्ल आने लगी थी। तो यहाँ पे मैंने 1 कप ही ऑयल के इस्तेमाल के लिए, ज़्यादा ऑयल इस्तेमाल नहीं किया। तो आगे जाके आप लोगों को दिखेगा ये ऑयल इतना इनफ होता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अब इसकी शक्ल आहिस्ता आहिस्ता आने लग गई है। यहाँ पर मैंने अब काली मिर्च के दरमियान में इस्तेमाल कर लिया था, क्योंकि हर किसी का अपना स्पाइसिस का टेस्ट होता है। अगर आप लोग ज़्यादा स्पाइसिस खाते हैं तो आप लोग इसमें काली मिर्च ऐड कर सकते हैं। अगर आप लोग नहीं खाते तो आप लोग नहीं ऐड करें। यहाँ पे हम ज़्यादा स्पाइसेस खाते थे तो यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया। अगर आप लोग खाते हैं तो आप लोग डाल लिएगा। इसमें कोई आप लोगों पे स्टैम्प नहीं है कि आप लोगों ने नहीं डालने। कोई चीज़ें होती हैं जो हमने डालना ज़रूरी होती है, कोई नहीं होती जो हम अपने मुताबिक डालते हैं चीज़ें। अगर आप लोग लाइट स्पाइस खाते हैं तो आप थोड़ी सी डाल सकते हैं, अगर आप बिल्कुल नहीं खाते तो फिर ना डालें। तो यहाँ पर अब मैं दही का इस्तेमाल करूँगी। तो दही का मैं आपको लोगों को इस्तेमाल पहले भी बता चुकी हूँ कि इससे बुनाई करने में मदद मिलती है और एक बहुत अच्छा सा और क्रीमी सा टेस्ट भी आता है। बुनाई से ये होता है कि एक तो इसकी स्मेल ख़त्म हो जाती है और इसकी स्मेल ख़त्म होने में दही बहुत मदद देता है। और मैं आपको अपनी वीडियोस में, पुरानी तमाम वीडियोस में देखा होगा कि मैं बताती हूँ दही का इस्तेमाल, और मैं अपनी हर रेसिपी में दही का इस्तेमाल करती हूँ। तो दही का इस्तेमाल अपनी रेसिपी में ज़रूर किया करें ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो सके गोश्त की। अब ये देख सकते हैं कि मेरी कढ़ाई तैयार हो चुकी है। यहाँ पर मैं भिंडी ना एक अलग स्टाइल में बना रही हूँ, आपको मैं शुरू में बताना भूल गई थी। यहाँ पे मैं भिंडी एक अलग स्टाइल में बना रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना हमने इसलिए अलग स्टाइल में बनानी है क्योंकि हम यहाँ पे कढ़ाई में नहीं रहेंगे, फिर हम बाद में भिंडियों को फ्राई कर लेंगे अच्छे तरीके से। भिंडियों को फ्राई करने के बाद इसके अंदर हम आगे जाके आपको दिखाएंगे कि हम क्या करेंगे। यहाँ पे मैंने भिंडियाँ ली थी, ये थोड़ी सी भिंडियाँ ली है। यहाँ पे मैं ज़्यादा मसाला और प्याज लिए, यहाँ पे मैंने 2 प्याज लूँगी आगे जाके, और भिंडियाँ में थोड़ी सी ली है ताकि ज़्यादा भिंडियों का नहीं चिकन का टेस्ट आए। तो ये मैंने एक यूनिक स्टाइल भिंडी बनाई है। तो आप लोग मेरी रेसिपी को ज़रूर देखिए, और मेरी अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो जाके मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट कर दें, अगर और अपने आगे दोस्तों को शेयर भी कर दें। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने इसको मीडियम साइज़ में काटा हुआ है। अब मैंने यहाँ पे 2 प्याज जो मैंने आपको बताए थे उनको मैंने मोटा मोटा काट लिया, क्योंकि हम जब इसको फ्राई करेंगे ना तो ये मर जाएगा प्याज, मतलब मर जाएगा का मतलब धुआं हो जाएगा, ऐसे कहते हैं इसको। ठीक है, यहाँ पर मैं इसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लूँगी। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसको तवे पर फ्राई करना है, कुछ लोग होते हैं कि अंदर डाल देते हैं। यहाँ पर मैं कढ़ाई वाली भिंडी बना रही हूँ तो ये बहुत मज़े की बनेगी और आप लोगों को इंशाल्लाह अपने घर में पसंद भी आएगी। और आप लोग एज इट इज़ ऐसे बनाएंगे तो इंशाल्लाह ये ऐसे ही बनेगी, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। अब मैं इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर रही हूँ। यहाँ पे अब कढ़ाई भी मेरी बन चुकी है, इसको बस हल्का सा फ्लेम पे देना रखना है। ये देख सकते हैं आप लोग कि चिकन वैसे ही भेजा मैंने दिखाया था है इसमें। मैंने यहाँ पर आप लोग कह रहे होंगे कि मसाला बहुत ज़्यादा था, लेकिन वो मैंने थोड़ा निकाल दिया था। जितना मसाला इसमें ज़रूरत थी मैंने उसमें डाल दिया था। आप लोग ये देख सकते हैं अब ये फ्राई हो रही है साथ साथ, तो वहाँ पर कढ़ाई को थोड़ा सा थोड़ी बुनाई भी हो रही है साथ साथ इसकी, देख लें आप लोग। ठीक है, आप लोग देख भी सकते हैं। और अगर आप लोगों को, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी, और अगर आप लोगों को मेरे से कोई शिकायत है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता दिया करें, ताकि हम अपनी गलतियों से सीखें और आप लोगों के लिए बेस्ट से बेस्ट वीडियो ला सकें। तो ठीक है, तो देख सकते हैं आप, क्योंकि इंसान गलतियों से ही सीखता है। आप लोग ये देख लें। अब मैं यहाँ पर अच्छे तरीके से इसको फ्राई कर रही हूँ। अच्छे तरीके से फ्राई करना है, क्योंकि इसमें कड़क सा टेस्ट है। फ्राई करने से ये होगा कि इसमें बहुत कड़क सा टेस्ट आएगा और इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद भी आएगा। और आप लोग इसमें और प्याज भिंडी में मस्ट होता है और बहुत मज़े का लगता है। और आप लोगों ने खाई होगी भिंडी प्याज के बगैर वाली खाई होगी, लेकिन ये यूनिक स्टाइल में है तो इंशाल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएगी।
तो यहाँ पे मैंने अब टमाटर इस्तेमाल किए हैं। टमाटर मैंने तवे पे ही डाल दिया, मैंने अंदर नहीं डाले। आप लोग कह रहे हो कि मैंने कढ़ाई में भी इस्तेमाल किया, यहाँ पे भी इस्तेमाल किया। कढ़ाई में अलग इस्तेमाल है, वहाँ पे अलग स्पाइस है, लेकिन यहाँ पे अलग स्पाइस होगा। तो मैंने अब इसको तवे पे ही फ्राई करना है। वैसे मर जाएंगे, मतलब मिर्चा कहते हैं ना, वो सौटे हो जाते हैं, सौटे। अभी हम इंग्लिश में कहें तो सौटे हो जाएंगे, और अगर हम पंजाबी में, अगर पंजाबी लोग देख रहे हैं तो वो कहेंगे मर जाएंगे, मधुमेह हो जाएंगे। ठीक है, ठीक है, आप लोगों को नज़र आ रहा है ना, ये आप लोग देख सकते हैं। अभी ये मैंने कहा था कि इसमें मसाला आप लोगों को कम होता दिखाएगा, क्योंकि मैं इसका मसाला खुद ख़त्म कर रही हूँ, क्योंकि इसमें हमने बोटियों का टेस्ट और मसाले का थोड़ा कम टेस्ट लाना है। अब यहाँ में जो मैंने आपको सारी भिंडियाँ दिखाई थी, वो मैंने, आप लोग देख रहे हो, कह रहे होंगे कि भिंडियाँ कम है, गोश्त ज़्यादा है और बाकी चीज़ ज़्यादा है। तो यही तो मेरी सीक्रेट रेसिपी है कि यहाँ पर आप लोगों को भिंडियाँ कम और चिकन ज़्यादा मिलेगा। तो आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो जाके मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें। और यही आपकी तरफ से मेरी, मैं समझूंगी कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई, तो आपने मेरी वीडियो को लाइक किया, कमेंट किया और शेयर भी किया, और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। ये आपकी तरफ से एक प्यार होता है, मोहब्बत होती है, जो आप अपने इस तरीके से इज़हार करते हैं। यहाँ पे मेरी अब इसको थोड़ी सी 10 मिनट के लिए रख देंगे दम पे, थोड़ा लाइट फ्लेम पे। तो अब इसके बाद हम आते हैं तो देखते हैं कि इसकी शक्ल क्या निकलती है। यहाँ पे देखिए माशाल्लाह ये कितनी मज़े की भिंडियाँ बनी हैं। इंशाल्लाह आप लोग इसको अपने घर में ऐसे ही ट्राई करें, इंशाल्लाह ऐसे ही बनेंगी और आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। खरी खरी भिंडियाँ हैं, और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।